Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अभी हम इसमें पहले बेस ओपन बेस आप पहले रिमूव करेंगे क्योंकि उसको साइड में रखेंगे। उसके बाद हम इसका एक पैनल Aggo ya. süt var tabii. Süt var diyor, süt var diyor. Şu az süt et. Farm managers निशा तो और ये आप देखिए इसमें हार्ड ड्राइव लगी हुई है। यहाँ पे दिखाइए हार्ड ड्राइव। तो अभी हम इस सी ड्रम को डिस्कट करने वाले हैं। पहले इसके लिए सी ड्रम को सी ड्रम ये देख सकते हैं आप, ये सी ड्रम है। तो यहाँ पे हमारी SSD आएगी SATA। तो हम इस सी ड्रम को साइड में रखेंगे। तो हम अब पहले ये चीज़ को ओपन करेंगे। केडी आती है, इस केडी में हम सिंपली हमारे पास SATA SSD पड़ी हुई है। हम इस SATA को सिंपली टोटल कैमरा मौजूद ये हमने इसमें इंस्टॉल किया। यहाँ पे आपको बेस शुरू करनी है। यहाँ पे आपको इंसर्ट करनी है। यहाँ पे हमारा एक स्क्रू वापस आएगा इसमें। SATA SSD लगा दी और यहाँ पे इसमें अपनी हार्ड ड्राइव आ गई। ठीक है, अब इसका जो बैक पैनल है उसको बंद करना है। जैसे बैक पैनल बंद हो रहा है, आप देख सकते हैं आराम से। जैसे बैक पैनल बंद हो रहा है, ये तो ओके। ये हमारी बेस वाला साइड है, जैसे हम इसको खोलेंगे। कर देते हैं ये जो हमने इसमें रिमूव किया। तो अभी आप चेक कर लीजिए उसमें SSD डिटेक्ट हो गई कि नहीं। हमने सी ड्रम डिस्कनेक्ट किया, तो जहाँ हमने सी ड्रम था वहाँ पर SSD लगा दिया। करने वाले हैं इसमें SSD, तो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ हम बूट में चेक कर सकते हैं इसमें SSD डिटेक्ट हो गई कि नहीं। हाँ ये देख सकते हो आप। ये